अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारी आज की वीडियो ये असल तो हम एक डिश बनाने के लिए आए थे और ये हमारा एक दोस्त है जो ये बैठा है। इसका नाम है शौकत गुज्जर। हम इसके पास आए थे डिश बनाने के लिए, लेकिन हमारा दिल किया इन पिंजरों को देखकर जो एक वीडियो तैयार कर लें। ये बहुत शौक़ से काम करता है ये पिंजरों का। ये देख सकते हैं, ये पिंजरे पड़े हैं और ये बैठा है शौकत। और ये है इसके पास तितर का भी शौक़ रखता है। और ये है हैं छोटे बच्चे तोते। ये आप देखें, और ये भी पिंजरे पड़े हैं पुराने। और ये देखें, ये बैठे हैं कबूतर, जो इनको लक्के कबूतर कहते हैं। ये देखें, वो इनको बुला रहा है और ये जा रहे हैं उनके पास। ये देखें, और इन कबूतरों ने बच्चे भी निकाले हुए हैं। वो बच्चे अंदर बैठे हैं, हमें नज़र नहीं आएंगे दूर से। वो बच्चे बैठे हैं अंदर, हाँ थोड़े थोड़े से नज़र आए हैं। ये देखें, ये कहते हैं कबूतर घर में होना अच्छी बात होती है। ये पिंजरे पड़े हैं और ये देखें, ये कबूतर बैठे हैं। और आप हमारे चैनल को लाइक कर लिया करें यार, हम इतने मेहनत से वीडियो बनाते हैं और कोई लाइक भी नहीं करता और व्यूज़ भी नहीं आते। और ये देखें, ये हमारा सामान पड़ा है और ये डिश है असल जो हम काम करने आए थे। हमारा दिल किया कि हम एक वीडियो शौकत की तैयार कर लें उनके पिंजरे की। और अगर आप किसी दोस्त को पिंजरा की ज़रूरत हो तो आप पिंजरा भी ले सकते हैं। हमारे इसी चैनल पर आप हमें मैसेज भी कर सकते हैं, लिंक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। और इसके घर में ना, ये देखें, हमने देखा ये अमरूद लगे खड़े हैं। ये अमरूद के बूटे हैं, ये पेड़ अमरूद के देखें, इन पे अमरूद लगे हुए हैं। बहुत प्यारे अमरूद हैं, ये मीठे अमरूद हैं। ये देखें, ये अमरूद कैसे अमरूद हैं। दूसरी साइड पे भी खड़े हैं। और ये बच्चे खेल रहे हैं। ये देखें, नलके के पास बच्चा खड़ा है। ये देखें, ये जो सूखा हुआ दरख्त है, ये अनार का दरख्त है। ये देखें, और आप दोस्तों को अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसको हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमारे चैनल को लाइक करें, जो हम कोशिश करें कि आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो बनाते रहें। और ये देखें, ये शौकत बना रहा है पिंजरा। ये पिंजरे सारे इसने तैयार किए हैं। किसी को पिंजरा चाहिए तो फिर आप तक कर सकते हैं। शौकत, आपका नंबर बताएं। 0300 मुकम्मल है जी, 0300 पूरा, 77 83 77 84 593। ये नंबर है जी। अगर चाहिए को पिंजरा तो आप इस नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। 0300 पूरा, 77 84 593 ये नंबर है। ये तितर है, ये कबूतर बैठे हैं। ये देखें, ये कैसे तैयार हैं। ये शौकत ने प्यार से रखे हुए हैं। ये लक्के कबूतर हैं जिनको बोलते हैं। हम दोस्तों ने वीडियो तैयार कर लिया, इतनी सी वीडियो है। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर इसको लाइक दें। आप दोस्तों का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।